तो गाइस अभी चुप चुप के जाएंगे और इन सबको मारेंगे। ये ले तोते, ये ले मुर्गे। अभी मुर्गे को भी मारते हैं, इस ऊपर वाले को भी मारते हैं। बस है, पता नहीं क्या कर रहे थे ये तीनों। तो अभी चलते हैं दूसरी भी मुर्गी, ये वो रही भाई साहब इसने तो एक अंडा दे दिया। इस मुर्गी ने एक अंडा दे दिया, इसको छोड़ देते हैं, शायद दोबारा से दे दे। स्पाइडर भोसड़ी के इधर आजा, मारने आ रहा है, आजा आजा निकल यहाँ से, चल दफा हो जाओ। इस मुर्गी को छोड़ देते हैं क्योंकि ये अंडे उतारेगी, फिर हमें बच्चे भी शायद हो जाए इनसे। ठीक है गाइस, तो अभी हमें ऊपर चढ़ने की जगह नहीं, अभी बना लेते हैं। ये बॉक्स तोड़ेंगे तो हम ऊपर चढ़ पाएंगे। अभी आ गए अपने ऊपर।